ये देखें, ये बकरे हैं, वो इधर भी खड़े हैं। ये देखें, ये वो बकरे हैं। अब ये मेरे ख्याल से फैसलाबाद के वो पारी ले गए हैं। अब ये फैसलाबाद जाएंगे, ले जाएंगे। तकरीबन कल ही ले जाएंगे। फिर वो भी आपको दिखाऊंगा, लोड होंगे जब गाड़ी में, वो भी दिखाते हैं आपको। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। आज का व्लॉग बहुत मज़े का होने जा रहा है, क्योंकि मेरे कज़न ने बकरे फ़रोख्त किए हैं। वो मैं उसके पास जा रहा हूँ, कज़न के पास। वो उससे पूछेंगे कि कैसे तैयार किए हैं और कैसे फ़रोख्त किए हैं और इसके क्या कैसे तैयार किया जाता है। वो आज इस व्लॉग में आपको सब कुछ बता के दिखाई देंगे। आज का व्लॉग बहुत मज़ेदार होगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। अब मैं चला जा रहा हूँ, आपको दिखाते हैं बकरे वगैरह। अब मैं उस जानवरों के माल में दाखिल हो रहा हूँ। ये मेरा कज़न है, इनसे पूछेंगे कि बकरे कैसे फ़रोख्त किए हैं, कैसे पाले हैं, आपको दिखाते हैं। अब हम कज़न के पास पहुँच गए हैं। कज़न को सलाम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसे हो? ठीक है, तबीयत से ठीक है। अब ये बकरे किस तरह पालते हैं मुझे बताएंगे? बकरे को इस तरीके से पहने घास पट्टा पहने, उसके बाद वाला इन्हें खुराक पहने। अच्छा, खुराक दाना खाल थी गई, चोकर थी गया, ठीक हो गया। बकरे को पा रहे ने, ठीक हो। बकरे को किलो किलो आंदी है। ठीक, तकरीबन 19 बकरे 19 किलो डेली देने खुराक पहने। ठीक है माशाल्लाह हूँ बात चंगे बने मेरा लग करे। कुर्बान का सीजन आ गया जी, कुर्बानी के बाद बकरे सारे उन्हें फरोख्त थी चुकन ते 95,000 फुटा। अब ये जैसा कि मैंने आप कज़न से इंटरव्यू लिया है, माशाल्लाह बकरे चंगे हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, अच्छे हैं बकरे, बहुत खूबसूरत हैं। उसके बाद कज़न ने बताया है कि एक रोज़ की यानी कि 19 किलो खुराक डाली जाती है। एक बकरे को 1 किलो फीड डेली खुराक डालते हैं। मैं आपको बकरे दिखाता हूँ। माशाल्लाह बकरे भी बहुत अच्छे हैं, खूबसूरत हैं और इनकी प्ले भी बहुत अच्छी है। माशाल्लाह देखें, ये बकरे हैं। ये देखें, ये बकरे हैं, वो इधर भी खड़े हैं। ये देखें, ये वो बकरे हैं। अब ये मेरे ख्याल से फैसलाबाद के वो पारी ले गए हैं। अब ये फैसलाबाद जाएंगे, ले जाएंगे। तकरीबन कल ही ले जाएंगे। फिर वो भी आपको दिखाऊंगा, लोड होंगे जब गाड़ी में, वो भी दिखाते हैं आपको। अब फिर कज़न से पूछते हैं इन खुराक के अलावा और क्या डालते हैं। मैं पूछता हूँ, दे बताएं कज़न भाई, खुराक के अलावा और क्या इनकी खिदमत करनी पड़ती है? ये होती है, पानी पिलाते हैं, रेस्ट करते हैं 2 घंटे, दवाई वगैरह। उसके बाद दवाई भी इसको बकरे को देते हैं, एक पाव। ठीक। उसके बाद टीके वगैरह लगवाते हैं या फिर नहीं, आप लगाते हैं? खुद लगाते हो? खुद लगाते हैं हम, डॉक्टर वगैरह नहीं आते? अच्छा, हम आप भी ठीक हो गया। उसके बाद आप लगा लेते हैं। उसके बाद इसको फिर पत्थर डालते हैं, सही हो गया, घास वगैरह ठीक हो गया। उसके बाद बस सुबह होती है, फिर इसको खाल डालते हैं, ठीक हो गया। किलो 19 किलो डालते हैं टोटल। जैसा कि मेरे कज़न ने बताया है कि हर रोज़ सुबह से फिर वही काम शुरू हो जाता है, बकरों को खुराक डालना, देखना। अब मैं कज़न से पूछता हूँ कि घास इनको डेली का कितना डालते हैं, वो भी कज़न से पूछते हैं। इनकी बहुत मेहनत करते हैं, मेहनत से तकरीबन इनसे पूछें ये कितना अर्सा हो गया है इनको लिए हुए, वो भी। हाँ भाई, इनको घास तकरीबन रोजाना देने को पहने। ठीक हो गया। उसके बाद इनको लिए हुए कितना अर्सा हो गया है इनको पालते हुए? 1 साल हो गया, पूरा 1 साल हो गया सब बकरों को। ठीक हो गया, 1 साल हो गया। हमने 25,000 का बकरा लिया था, 25,000 95,000 सेल हो गया। ठीक हो गया।
जी हाँ। अगर खुराक महंगी ना होती तो इनको प्रॉफिट बहुत अच्छा हो जाता, जैसा कि खल है, चोकर है, और इसके बाद दाने हो गए, दाने भी इनको डालने पड़ते हैं। दाने दाने महंगे थे, जैसा कि आपको पता है 10,000 की बोरी थी। अगर दाने ना डालें तो इनसे बहुत मसला, तो फिर ये इनकी भलाई पूरी नहीं होती। अगर ये खल, चोकर और दाने वगैरह डालते हैं, इससे पलाई पूरी हो जाती है। अगर दाने वगैरह महंगे नहीं होते तो इनको प्रॉफिट सही हो जाता। अब भी तकरीबन बहुत अच्छा प्रॉफिट होगा इनको, उम्मीद करते हैं। अल्लाह अब जो व्यापारी ले गया है उसको भी नफ़ा दे, फ़रोख्त करेगा आगे जाकर कुर्बानी के लिए, रोज़ी दे। उम्मीद करता हूँ आपको ये आज की व्लॉग बहुत पसंद आएगा, खूबसूरत था। इंशाल्लाह मैं दुआ करता हूँ कि ये बकरे जो ले गया व्यापारी उसको भी अल्लाह नफ़ेबंद करे। अब इनको भी जो बिक गए हैं, जिन्होंने बेचे हैं, ये और रखेंगे और लेंगे। अब ये छोटे छोटे और बकरे लेंगे, फिर उनको पालेंगे, पोसेंगे, फिर 1 साल बाद उनको फ़रोख्त करेंगे। उम्मीद करते हैं आपको ये व्लॉग बहुत अच्छा लगा, खूबसूरत था, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक भी कर दें। इस वक्त अल्लाह हाफ़िज़, फिर मिलते हैं अगले व्लॉग में।